बिली एक मजेदार पिज्जा पर कोई तरल डाल और उसे एक डायनासोर को खाने के लिए देता है। डायनासोर बिना सोचे समझे पूरा पिज्जा खा जाता और तुरंत ही बेहोश होने लगता है। शरारती बिली डायनासोर का अंडा उठा ले, फिर उसे डायनासोर से छिपा लेता और साथ ले जाता। बिली अंडा बिस्तर पर रखता है और चला जाता है। थोड़ी देर बाद अंडे से एक छोटा सा डायनासोर बाहर आता है। बिली उस छोटे डायनासोर के साथ खुशी खुशी रहने लगता है। फिर गांव से बतख चुरा पूरी बतख उसे खिला देता है। बिली को उस छोटे डायनासोर से प्यार हो, वे दोनों खुशी से रहने लगते। तभी काला बेला ये सब देख लेता है और पुलिस को बुला लेता है। पुलिस की गाड़ियां आना शुरू हो जाती हैं और वे डायनासोर को पिंजरे में बंद कर लेती हैं, फिर उसे अपने साथ ले जाती हैं। बिली बहुत रो रहा होता है क्योंकि आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।